खांसी जुकाम बुखार में डॉक्टरों की सलाह से ली जाने वाली मॉक्साट्रिस सीबी 625 mg ये बहुत उपयोगी टैबलेट है। जिन लोगों का बलगम नहीं जा रहा हो, खांसी नहीं जा रहा हो, लेकिन परेशान ना हो, इस दवाई को ले सकते हैं डॉक्टर की सलाह के द्वारा। इसकी डोज वैसे जो है बड़े आदमियों में जो 20 साल से कम ऊपर वजन के हिसाब से होती है, लेकिन फिर भी ये सुबह दोपहर शाम भी चलती है और किसी किसी पेशेंट की शरीर देख कर सुबह शाम भी ले सकते हैं, लेकिन कम से कम 20 साल उम्र होनी ज़रूरी है इस दवाई का उपयोग करने के लिए। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।